गाइस पहले इस पति पत्नी की लड़ाई देखी, फिर इसके फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। चुन्नू के पापा, आप मेरे ऊपर हाथ उठा के अच्छा नहीं किए। हम जा रहे अपने मायके और कभी नहीं आएंगे। रुको, ठीक है तुम चले जाओ, पर कल 31 तारीख है, कल मेरा पगार भी आने वाला है। चुन्नू के पापा, चुन्नू की मम्मी। बैगन।